अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपके साथ काढ़े की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये है इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा, जो सर्दियों के दिनों में बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। हमें काढ़ा बनाने के लिए 7 से 8 लौंग की ज़रूरत है। 1 इंच अदरक ले लें, 4-5 दालचीनी के टुकड़े और 15-20 काली मिर्च भी कहते हैं इसको। आधा नींबू ले लें, 2-3 ड्रॉप्स ही हम डालेंगे। ज़ाफ़रान ले लें, इसको केसर भी कहते हैं और सैफ़रन भी कहते हैं। और शहद ले लें, ये मैंने ऑर्गेनिक शहद लिया है। और कुछ तुलसी के पत्ते और कुछ पुदीने के पत्ते लिए हैं मैंने। और 5 से 6 किशमिश आप डाल लें। अगर आप चाहें तो गुड़ भी डाल सकते हैं, शहद अवॉइड कर दें और गुड़ डाल लें। जो भी आपकी मर्ज़ी हो, आपके पास अवेलेबल हो, वो आप ऐड करके बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक वैसे ले लूँगी, एक बर्तन ले लूँगी जिसमें मैंने 3 कप पानी डाला है और इसको रेड्यूस करके हाफ़ किया है। अगर आपको 2 कप काढ़ा बनाना है तो आप 4 कप पानी ले लें और उसको पका कर आप रेड्यूस कर लें, कम कर लें और 2 कप काढ़ा आपका तैयार हो जाएगा। तो देखिए 3 कप पानी मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। फिर इसमें एक एक कर जो सूखे मसाले हैं वो मैं डालूँगी। अगर आप गुड़ डाल रहे हैं तो आप सूखे मसालों के साथ ही डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप शहद से बना रहे हैं तो शहद आपको काढ़ा तैयार होने के बाद ही मिलाना है। तो पहले मैं सूखे मसाले डाल लूँगी। यहाँ पर लौंग, दालचीनी, काली मिरी, ये सारी चीज़ें डालूँगी। मैं तुलसी के पत्ते और पुदीना और शहद, ये 3 चीज़ें मैं साइड में रख लूँगी, जिनको मैं लास्ट में ऐड करने वाली हूँ। तो देखिए काली मिरी भी मैंने डाल दी है और किशमिश भी मैंने डाल दिया है और कुछ स्ट्रैंड्स मैंने केसर के डाले हैं। अदरक को मैं हल्का हल्का सा थोड़ा क्रश कर लूँगी, फिर इसमें ऐड करूँगी। देखिए क्रश कर लिया अभी मैंने, अब मैं इसमें डाल दूँगी। नींबू भी हम लास्ट में ही डालेंगे, नींबू हम अब नहीं डालेंगे। जब काढ़ा पूरी तरह से तैयार हो जाएगा तब हम नींबू ऐड करेंगे। देखिए तुलसी, पुदीना, नींबू और शहद मैं साइड में रख लूँगी और बस सूखे मसालों के साथ, किशमिश और अदरक के साथ मैं ये काढ़ा उबालने के लिए रख दूँगी। ये काढ़ा नेचुरली इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और अगर किसी को सर्दी खांसी है, थ्रोट को रिलीफ देता है। बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा रहेगा ये सर्दियों के दिनों में। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, टेस्ट में भी बहुत अच्छा रहेगा। मसालों का टेस्ट इतना कड़क नहीं आएगा कि जो गले में लगे या तेज़ हो, इस तरह से नहीं है। टेस्ट में भी बहुत अच्छा काढ़ा ये तैयार होगा। अब जब मेरा काढ़ा बहुत देर उबल चुका है और रेड्यूस हो गया है तो मैं इसमें पुदीना और तुलसी के पत्ते ऐड कर लूँगी। तुलसी भी बहुत फ़ायदेमंद है गले के लिए और खांसी के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को मिला लिया है और जब गुड़ आपको डालना है तो ये स्टेज पर भी आप डाल सकते हैं, काढ़ा पकते वक्त भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए गुड़ है, लेकिन मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया है, बस आपको बता रही हूँ कि इतना सा गुड़ आप डाल सकते हैं काढ़े में। ज़्यादा ना डालें, नहीं तो बहुत ही मीठा हो जाएगा। तो मैंने शहद डाला है, तो लास्ट में ही मैं उसको ऐड करने वाली हूँ। काढ़ा मेरा तैयार हो चुका है। अब मैं एक छन्नी की मदद से इसको छान लूँगी और कप में निकाल लूँगी। कप में निकालने के बाद ही मैं इसमें कुछ ड्रॉप्स नींबू के ऐड करने वाली हूँ और जितना भी आपको शहद चाहिए, जितना मिठास चाहिए आप इसमें डाल लें। मैंने थोड़ा सा डाला है, पूरा नहीं डालूंगी, सिर्फ 1 कप है ये काढ़ा, इसलिए थोड़ा सा शहद डाल दिया है मैंने और मिक्स कर लूँगी। बहुत ही अच्छा टेस्टी काढ़ा बना था। आप एक बार ट्राई करें, ये सारी चीज़ें तो घर में नॉर्मली अवेलेबल होती ही हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई चैनल। स्टे ट्यून्ड फॉर मोर रेसिपी।